यूजीसी ने अनाउंस किया है कि अगर सीयूईटी के थ्रू एडमिशन्स के बाद भी सीट्स खाली रहती हैं, तो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज अपने एंट्रेंस एग्जाम्स कंडक्ट कर सकती हैं या क्वालिफाइंग एग्जाम के मार्क्स के बेसिस पर स्टूडेंट्स को एडमिट कर सकती हैं। आईएमडी चीफ ने केरला, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में बारिश की चेतावनियों का बचाव किया, जबकि बीजेपी ने सीपीएम पर आईएमडी के मौसम की चेतावनी को इग्नोर करने का आरोप लगाया और राहुल गांधी पर संसद में भौगोलिक सेंसिटिवनेस की रिपोर्ट को नजरअंदाज करने का आरोप लगाया।